हेलो दोस्तों, आज हमारे पास गाड़ी आई है बोलेरो, जिसमें ये प्रॉब्लम है डीपीएफ एरर नॉट स्टार्ट 220 किलोमीटर दिखा रहा है। तो कस्टमर का कंप्लेन यही है। और इस गाड़ी में चेक इंजन की लाइट आ रही है। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने इसे स्कैन किया तो इसमें SCR सिस्टम का कोड आ रहा है। तो इस CR सिस्टम का जो कोड आ रहा है, इसे हम देखते हैं वो क्या प्रॉब्लम है। तो जैसे ही हमने इसका बोनट खोला तो इसका प्रॉब्लम हमको सामने ही दिख गया, जो कि इसका ये प्रॉब्लम है कि ये पाइप लीक हो गई है और यहाँ से यूरिया लीक हो रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें यूरिया ये बाहर गिरा हुआ है, जमा हुआ है, यहाँ से ये पाइप लीक है। तो जैसे ही हमने इसका बोनट खोला तो हमें फॉल्ट मिल गया। तो जैसा कि आपने देखा, इसकी पाइप जो है वो लीकेज हो गई थी। तो हम इसे फेविक्विक से अच्छी तरीके से जोड़ देंगे और इसके पाइप को अच्छी तरीके से जोड़ने के बाद लगाते हैं और देखते हैं क्या हमारा प्रॉब्लम जो था वो सॉल्व होता है कि नहीं। जो यूरिया लीकेज का प्रॉब्लम था वो सॉल्व होता है या फिर नहीं। जो SCR सिस्टम में प्रॉब्लम आ रही थी और DPF एरर लिख के मीटर पे आ रहा था, वो हमारा DTC क्लियर होता है या फिर नहीं। और जो प्रॉब्लम इसमें आ रही है वो सॉल्व होता है या फिर नहीं। तो इसमें ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं था, जो कि इसकी केवल पाइप लीक थी, इस वजह से इसमें DPF एरर का कोड आ रहा था। बाकी और कोई प्रॉब्लम इसमें गाड़ी में नहीं थी। तो हम इसको पाइप को लीकेज को बना के उसके बाद सब सारा कुछ फिट करती हैं, उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई है और गाड़ी में अभी कोई DTC नहीं है। जैसा कि आप देख सकते हैं, नो ट्रबल कोड। जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है। और जो प्रॉब्लम इसमें आई थी वो यूरिया की पाइप लीकेज की वजह से आई थी। DPF एरर का कोड मीटर पे शो हो रहा था और चेक इंजन की लाइट। तो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है।